हवा के जैसे चलती है तू, मैं रेत जैसे उड़ता हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा। ऑडियो लैब को ओपन करना है और वॉइस चेंजर में जाना है। जिस गाने को एडिट करना है उसको लेना है और इधर एक इफेक्ट है अंडर वाटर करके, उसको सिलेक्ट करना है, उसके ऊपर टैप करना है और जिस तक आपका बीट चाहिए उस तक ये इफेक्ट को लेना है। 30 सेकंड चलिए और क्रिएट पर टैप करना है। सॉन्ग सेव हो गया और काइन मास्टर को ओपन करना है और नेक्स्ट करना है और एक कोई सा भी इमेज ले लो, उसका लेंथ को बढ़ा देना है और वही सॉन्ग को ऐड करना है। वॉइस चेंजर कर उस सॉन्ग को ऐड करना है और एक इफेक्ट है उसको भी ऐड करना है, फास्ट में ऐड करना है। ऐड हो गया और गाने को सही तक सुन लेना है। जिस तक भी आपने काट किया था वो इफेक्ट दिया था उस पर काट करना है, ट्रिम कर देना है और ये वाला गाना को इफेक्ट देना है। रिवर्ब में जाना है, स्प्रिंग रिवर्ब कर देना है और ये गाना हो गया। और एक इफेक्ट है, सही से गाने को सुन लेना है। और एक इफेक्ट है ऑडियो में जाना है और वो इफेक्ट को ऐड करना है। इफेक्ट को ऐड करना है और सही से एडजस्ट करना है। सभी मटेरियल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें डाउनलोड कर देना है आपको। और भी एक इफेक्ट ऐड करना है, सही से सुन लेना है। जहाँ तक एंड होता है वहाँ पर ही इफेक्ट आपको ऐड करना है। और एक इफेक्ट है उसको भी ऐड करना है। ऐड हो गया, सही से आपको सुन लेना है। सही से बराबर हो गया और इधर सेव कर देना है, आपका वीडियो बन के तैयार हो जाएगा।